हमारे वीडियो का टॉपिक है वाई ब्लैक सिलेंडर यूज एट द एंड ऑफ चार्जिंग केबल। मीन्स कि हम चार्जिंग केबल के एंड पे ब्लैक सिलेंडर का प्रयोग क्यों करते हैं, इसके बारे में हम आपको एक छोटे से वीडियो में बताएंगे। जैसे कि आप लोग देखे होंगे कि लैपटॉप प्रिंटर टीवी एलसीडी मॉनिटर एंड मेडिकल लाइन में सीटी स्कैन एमआरआई एंड एक्सरे आदि इक्विपमेंट में आप लोग केबल को देखे होंगे जिसके ऊपर एक ब्लैक सिलेंडर लगा होता है। तो इसका टेक्निकली नाम क्या होता है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो जो ये ब्लैक सिलेंडर लगा होता है इसका टेक्निकली नाम होता है फेराइट बीड और फेराइट चोक। इसका प्रयोग हम क्यों करते हैं इलेक्ट्रिकल सिस्टम में, इसके हम ऊपर बात कर लेते हैं। इसका मेन यूज होता है कि इसको नॉइज को कम करना। यहाँ पे नॉइज आउट क्यों आ रहा है इसके बारे में हम आपको बताएंगे, क्योंकि जहाँ पे हम आसपास रहते हैं उसके आसपास सराउंडिंग में कुछ फ्रीक्वेंसी रहती है, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या सिग्नल, रेडियो सिग्नल, मोबाइल सिग्नल, वाईफाई सिग्नल। ये सारी सिग्नलों की जो फ्रीक्वेंसी रेंज होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। जैसे कि जो मोबाइल सिग्नल होता है इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है 820 मेगाहर्ट्ज़ से लेके 2100 मेगाहर्ट्ज़ तक होती है। और यहीं पे हम इसकी बात करते हैं वाईफाई सिग्नल की। इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज 2 गीगाहर्ट्ज़ से लेके 5 गीगाहर्ट्ज़ तक होती है। इन सारी फ्रीक्वेंसियों की वजह से हमारे डिवाइस में दिक्कत आती है, जो क्योंकि जैसे कि हम एक एग्जांपल थ्रू समझ लेते हैं। जैसे कि ये मेरा एक लैपटॉप है, इसको हम चार्ज कर रहे हैं। तो जैसे कि ये केबल आया है, तो जब करंट हमारे इस केबल से पास करता है तो एक मैग्नेटिक फील्ड ये बनाता है। जब भी किसी कंडक्टर से करंट पास करता है तो अपने आसपास के एरिया में वो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। और जो ये हाई फ्रिक्वेंसी भी जो मैंने बताया जो इसके पास रहेंगी तो ये अपने तरफ अट्रैक्ट करता है और ये एंटीना की तरह काम करना स्टार्ट कर देता है। तो हम जो ब्लैक सिलेंडर का प्रयोग करते हैं वो एक प्रकार का इंडक्टर होता है, और उसके पास उसकी प्रॉपर्टी जो होती है, उसकी जो नेचर होता है वो इंडक्टर जैसा होता है, और एक कॉइल जैसा कुछ इसमें युक्ति यहाँ पे लगी होती है, जिसे हम फेराइट बीड या फेराइट चोक बोलते हैं। इसका मुख्य कार्य होता है कि जो इस केबल से नॉइज जा रही है उसे फिल्टर करता है। जैसे कि हम एक छोटे से वीडियो के थ्रू देख लेते हैं कि ये कैसे जो नॉइज जा रही है उसको हम कैसे पहचानेंगे। जैसे जो आप देख रहे हैं कि जो वाइट कलर की जो यहाँ पे है वो केबल है, और जो येलो कलर की है वो हमारी नॉइज जा रही है जिससे कि हमें डिस्टरबेंस होता है, और जो ब्लू कलर की है वो हमारी सिग्नल है जो कि हमारे लिए मेन है, वो जा रही है। और बाकी जो यहाँ पे लगा हुआ ये फेराइट बीड है, ये क्या करता है कि जो नॉइज को एब्जॉर्ब कर लेता है और हीट के रूप में डेसिपेट कर देता है। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर हम इस फेराइट बीड को इस केबल में ना लगाएं तो क्या क्या नुकसान हो सकता है। जब हम फेराइट बीड को केबल में ना लगाएंगे तो हमें जिस भी इक्विपमेंट का यूज कर रहे हैं उसके डिस्प्ले पे ब्लरी देखने को मिल सकता है। डिस्प्ले ब्लरी हो सकता है, डिस्प्ले फ्लिकरिंग भी हो सकती है, और जैसे कि बैटरी चार्जिंग टाइम 1 आवर है तो उस कंडीशन में बैटरी चार्जिंग टाइम भी इंक्रीज हो जाएगा। मीन्स कि बैटरी चार्ज करने की जो टाइमिंग है वो इंक्रीज हो जाएगी और टाइम अधिक लगेगा। और एक और कंडीशन होता है कि जो सेंसिटिव डिवाइस होती हैं उनमें फिक्स करंट भेजना होता है, और उस कंडीशन में अगर करंट इंक्रीज हो गया या डिक्रीज हो गया उस कंडीशन में भी वो डिवाइस खराब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।